बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अवान इंडस्ट्रियल सॉल्यूशंस डॉट ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर तमाम लोगों का खैर मकदम। नाज़रीन, आज जो प्रोडक्ट हम आपके सामने पेश कर रहे हैं, जिसका तारुफ हम आपके सामने पेश करेंगे इंशाल्लाह, वो है एक MMA IGBT टेक्नोलॉजी बेस्ड वेल्डिंग इन्वर्टर वेल्डिंग प्लांट्स। नाज़रीन, इनको इन्वर्टर बेस्ड वेल्डिंग प्लांट्स इस वजह से कहा जाता है कि ये आम देसी साख्ता वेल्डिंग प्लांट्स की निस्बत बहुत कम बिजली कंज्यूम करते हैं, पहली बात। और दूसरी बात ये कि ये कम वोल्टेज पे भी उसी तरह बेहतरीन फंक्शन परफॉर्म करते हैं जैसे कि नॉर्मल वोल्टेज पे, यानी वहां उन देही इलाकों में या उन इलाकों में जहां बिजली की वोल्टेज का मसला है, पूरी 220 वोल्ट की जगह 180 170 वोल्ट आते हैं, वहां पे भी ये सिंगल फेज वेल्डिंग प्लांट्स बेहतरीन काम करते हैं। तो नाज़रीन, इस लिहाज से ये देसी साख्ता वेल्डिंग प्लांट से सबकत ले जाते हैं, क्योंकि ये एक तो लाइट वेट होते हैं, कॉम्पैक्ट होते हैं, देखने में खूबसूरत होते हैं, और इसके अलावा ये लो वोल्टेज पे भी काम करते हैं। नाज़रीन, हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह इन मॉड्यूल बेस्ड वेल्डिंग प्लांट्स की वसी रेंज अल्हम्दुलिल्लाह दस्तयाब है, जिसमें 200, 250, 300, 350, 400 और 500 एम्पेयर के वेल्डिंग प्लांट्स मौजूद हैं। आप अपनी जरूरत के हिसाब से कोई भी इनमें से रेंज में दस्तयाब वेल्डिंग प्लांट्स ले सकते हैं। आमतौर पर नाज़रीन, आपको मैं गाइड करता चलूं